हर मुक्ति बोलनो, मन उठे सुख होए, नानक समय रवरिया, थान थनंतर सोए। पौड़ी हेरों घट घट सगल के पूर रहे भगवान, होवत आए सद सदीव दुख भंजन गुर ज्ञान। हों छुटके होए आनंद ते, हों नाही तह आप, हते दुख जन्म मरण संत संग प्रताप। हित कर नाम दृढ़ दयाला, संतां संग होत कृपाला, और कछु न किन्हू किया, नानक सब कछ प्रभ ते हुआ। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। गुरु सवारी सात संग जियो, आप जी ने भली भांत इस पवित्र बाणी जिसका नाम 52 अखरी है, जो बाणी श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज के मुखारबिंद तो उच्चारण की हुई, इस बाणी दे हर श्लोक अते पौड़ी अंदर प्राणी मात्र नूं ए प्रेरणा की गई है कि जे सच्चा ते सदीवी सुख, अविनाशी सुख लेना है तो फिर उसका तरीका एको एक है कि उस परमात्मा दे नाम दा सिमरन करो, उदा दर छड के किसे होर दर ते ना जाओ। हर हर मुख ते बोलना, मुँह तो हरी दा नाम उच्चारण करना, आरंभ विच तो इतों ही शुरुआत करनी पवेगी, क्योंकि जदों असी किसे नूं बार बार अपनी रसना तो उच्चारण करते हैं, हौली हौली उसकी टेब उसकी लगन लग जाती और वो साढ़े रोम रोम विच वस जाता। श्री गुरु नानक देव जी महाराज ने सुमेर पर्वत उत्ते जोगियां नूं एक गल समझाई सी कि जिहड़ा गुरमुख है, जिहदा मूँह गुरु वल है, जिहड़ा गुरु दे कहे अनुसार परमात्मा दा नाम जपदा, उसके अंदर परमात्मा दी हस्ती प्रतक हो जाती। गुरमुख साचे का पहु पावै, उदे अंदर सच्चे दी होंद, सच्चे दी हो अस्ति प्रत्यक्ष हो जाए, उन्हूं ये अनुभव हो जाता है कि वह हरी मेरे नाल है। गुरमुख साचे का पहु पावै, गुरमुख बाणी अखड़ खड़ावै, ते जिहड़ा गुरु दे सन्मुख रह के गुरु दे वचन मन के उस परमात्मा नूं रोज़ याद करदा, वो पवित्र बाणी दी विचार करके अपने अखड़ मन नूं घड़दा है, सवारदा है, भाव विच मन विच जो भी विकार जो भी भैड़े विचार आए ने उन्हां नूं हौली हौली कढ दिंदा है। ते की करदा गुरमुख निर्मल हर गुण गावै, इसलिए उस निर्मल हरि दे गुणा दा गायन करदा। ज्यों ज्यों निर्मल हरि दे गुणा नूं गायन करदा गुरमुख पवित्र परम पद पावै, उहदी पदवी उहदी अवस्था उहदी स्टेज परम पदवी हो जांदी। गुरमुख रोम रोम हर त्यावै, फिर उसका रोम रोम हरि नूं त्यांदा। सत्संग ते कोई अचंभे वाली बात नहीं,
ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਕਰੋ, ਉਹ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਦ ਦਾ, ਸੋਚਣ ਦਾ ਅੰਗ ਬਣ ਜਾਂਦੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਈ ਐਸੇ ਪ੍ਰਮਾਣ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਸਮਝਾਏ ਕਿ ਅਮਲੀ ਅਮਲ ਨਾ ਅੰਬੜੈ, ਮੱਛੀ ਨੀਰ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਇਹ ਅਮਲ ਖਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈ। ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਮਲ ਲੱਗ ਜਾਏ ਅਤੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਮਲ ਲੱਗ ਜਾਏ ਅਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਅਮਲੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਅਤੇ ਅਮਲੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਸਰੀਰਕ ਅਵਸਥਾ ਐਸੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਅਮਲ ਨਾ ਮਿਲੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮਰ ਚੱਲਿਆ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੱਛੀ ਨੀਰ ਨਾ ਹੋਏ, ਜਿਹੜੀ ਮੱਛੀ ਹੈ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਉਹ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੀ, ਔਰ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਕਰਕੇ ਉਸ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੀ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਮੱਛੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋਗੇ ਤੜਫੇਗੀ, ਮਰੇਗੀ। ਇਹ ਦੋ ਮਿਸਾਲਾਂ ਇਸ ਲਈ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿ ਜਿਸ ਦੀ ਪ੍ਰੀਤ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਜਿਉਂ ਮਛਲੀ ਬਿਨ ਪਾਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਜੀਵਨ ਪਾਵੇ, ਬੂੰਦ ਮਿਹੂਣਾ ਚਾਤਰ ਕੋ ਕਿਉਂ ਕਰ ਤ੍ਰਿਪਤਾਵੇ, ਨਾਦ ਕੁਰੰ ਕੈ ਬੇਦਿਆ ਸਨਮੁਖੋਟ ਧਾਵੈ, ਪਵਨ ਲੋਭੀ ਕੁਸਮ ਬਾਸ ਕਾ ਮਿਲ ਆਪ ਬੰਧਾਵੇ, ਤਿਉਂ ਸੰਤ ਜਨਾ ਹਰ ਪ੍ਰੀਤ ਹੈ ਦੇਖ ਦਰਸ ਅਗਾਵੇ। ਆਰੰਭ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਰਸਨਾ ਦੁਆਰਾ ਉਸਦਾ ਜਾਪ ਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਉਹ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਂਦਾ। ਹਰ ਹਰ ਮੁਖ 'ਤੇ ਬੋਲਣਾ, ਮਨ ਉਠੈ ਸੁਖ ਹੋਏ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜ ਤਜਰਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਦੇਖੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਤੀਕ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਜਾਂਦੀ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ, ਫਿੱਕੇ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਦਤ ਬਣ ਜਾਂਦੀ। ਅਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਚੇਤੇ ਕਰਨ ਦੀ ਬਾਤ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਫਿਰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਯਾਦ ਕਰਦੇ। ਦੇਖੋ ਲੰਗਰ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਪਾਣੀ ਵਰਤਾਈ ਦਾ, ਛਕਾਈ ਦਾ, ਦਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਜਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਰਦਿਆਂ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਂਦਾ। ਹਰ ਹਰ ਮੁਖ 'ਤੇ ਬੋਲਣਾ, ਮਨ ਉਠੈ ਸੁਖ ਹੋਏ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਸੁੱਖ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ। ਦਾਸ ਦਾ ਇਹ ਆਪਣਾ ਨਿੱਜੀ ਤਜਰਬਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਤਨੇਮ ਦਾ ਪਾਠ ਸੰਪੂਰਨ ਹੋ ਜਾਏ, ਬਸ ਫਿਰ ਨਿਤਨੇਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੁਤੇ ਸਿੱਧ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦਾ ਜਾਪ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਇਤਨਾ ਰਸ ਆਉਂਦਾ, ਇਤਨਾ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦਾ। ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪਣਾ ਅਨੁਭਵ ਵੀ ਦੱਸ ਰਹੇ, ਹਰ ਹਰ ਮੁਖ 'ਤੇ ਬੋਲਣਾ, ਮਨ ਉਠੈ ਸੁਖ ਹੋਏ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹੀ ਹਰੀ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਏ ਫਿਰ ਸੱਚਾ ਸੁੱਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ। ਨਾਨਕ ਸਭ ਮੈਂ ਰਵ ਰਿਹਾ ਥਾਨ ਥਨੰਤਰ ਸੋਏ। ਨਾਨਕ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਉਸਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਂਦਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਸਹਿਜੇ ਹੀ ਇਹ ਸੋਝੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਸਭ ਮੈਂ ਰੱਬ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਾਰੇ ਜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ, ਥਾਨ ਥਨੰਤਰ ਸੋਏ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਵਰਤ ਰਹੇ। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਸੋਝੀ, ਇਹ ਗਿਆਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪੌੜੀ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹੇਰੋਂ ਘਟ ਘਟ ਸਗਲ ਕੈ ਪੂਰ ਰਹੇ ਭਗਵਾਨ,
पूर रहे दा मतलब है सर्वव्यापक हो रहे। भगवान ओ परमेश्वर ओ सुप्रीम पावर जो ज्योत रूप है और सब जियां दे अंदर व्यापक, सब में ज्योत ज्योत है सोए, जिस तै चानण सब में चानण होए, गुरसाखी ज्योत प्रगट होए, हेरों कट कट सगल के पूर रहे भगवान, होवत आए सद सदीव। फिर वो हस्ती ऐसी है, होवत आए, होंदे आए भाव मौजूद हैं, सद सदीव, सदा तो, सदीव तो, जिसनु गुरु नानक सच्चे पातशाह ने आद सच, जुगाद सच, है भी सच, नानक होसी भी सच, होवत आए सद सदीव, दुख भंजन गुर ज्ञान। उस सारे दुखां दे नाश करन वाले वाहिगुरु जी दा ज्ञान गुरु दे उपदेश द्वारा हुंदा, भाव गुरु दी संगत विच आके सहजे सहजे ए सोझी प्राप्त हो जांदी कि ओ परमात्मा जरे जरे विच कण कण विच भरपूर है। कोई ऐसी जगह है नहीं जिथे नहीं है। तो हेरों घट घट सगल के पूर रहे भगवान, होवत आए सद सदीव, दुख भंजन गुर ज्ञान। ये ज्ञान गुरु दे उपदेश द्वारा होंदा, गुरु दी संगत विच आके होंदा। जेड़े गुरु दी संगत विच रहिंदे ने नेता प्रति उस परमात्मा दी सिफ सलाह सुनदे ने, उन्हां नूं ये ज्ञान हो जांदा। हों छुटके होए आनंद ते, हों नाही तहां आप। गुरदेव कहिंदे ने हों छुटके, जिहदी होमें मुक जांदी, होए आनंद ते, उहदे हिरदे विच आनंद आ जांदा। भगत कबीर जी ने अपने शब्दां विच समझाया, आख्या जिस मरने ते जग डरे, कबीर जिस मरने ते जग डरे, मेरे मन आनंद मरने ही ते पाईए पूरन परमानंद। गुरुदेव कहते ने शब्द मरो फिर जीवो सद ही, ता फिर मरण ना होई, हों छुटके होए आनंद ते। उस भागशाली मनुख दे हिरदे विच आनंद आ जाऊ जिदे अंदरों होमे मुक जाने। बस होमे दे मुकदियां सार हिरदे विच आनंद आ जाऊ। तू तू करता तू हुआ, मुझ में रहा न हूं, जब आपा परका मिट गया, जत देखो तत तू। हों छुटके होए आनंद ते, हों नाही तहां आप। आम प्रेमी इसनू तैं बोलदे, देखो तैं बोलण वास्ते इस ते हाय नूं सहरी चाहीदी। इहदा उच्चारण है तां उस हिरदे दे अंदर जिथे परमात्मा वस जांदा, उत्थे फिर होमे नहीं रह सकते, क्योंकि होमे नावें नाल विरोध है, दोए ना वसें एक ठाएं। जिथे होमे होएगी उत्थे परमात्मा दी हस्ती तो मुनकर, ते जिथे परमात्मा दा वासा हो जाएगा उत्थे हों नहीं रह सकते। हों छुटके होए आनंद ते, हों नाही तहां आप। हते दुख जन्म मरन संत संग प्रताप। आख्या फिर हते दुख जन्म मर, ये जमण ते मरण दा जिहड़ा दुख है ये भी हते खत्म हो जाऊ।
संत संग प्रताप, संतां दे संग दा ये प्रताप है कि वो प्राणी जीवन मुक्त हो जाता, उदी अवस्था ऐसी हो जाती है कि प्रभु की आज्ञा आत्म हितावे, जीवन मुक्त सो कहावे, तैसा हरख तैसा उस सोग, सदा आनंद ता नहीं बेहोग, तैसा स्वर्ण तैसी उस माटी, तैसा अमृत तैसी बिक खाटी, तैसा मान तैसा अभिमान, तैसा रंक तैसा राजान, जो वरताए साई जुगत, नानक ओ पुरख कहिए जीवन मुकत, हते दुख जन्मा मरण, संत संग प्रताप, हित कर नाम दृढ़ है दयाला, हित कर। सत्संगत एक हुंदा है उपरो उपरो राम राम करना, वागुरु करना, बड़े लोग करते। कबीर जी ने इसे लिए स्पष्ट किया, आख्या कबीर राम कहन में भेद है, ताम है एक विचार, सोई राम सबे कहें, सोई कौतक हार। आख्या राम राम ते सब कहते, पर राम कहन विच एक अंतर है। तुसी देखिया होवेगा कई बारी बाजार विच चार पांच कोड़े रल के एक नू गड्डी विच बिठांदे ने, दो अगों खिंचदे ने, दो पिछों तकदे ने, ते की कहंदे ने, राम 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 राम। हुण राम ते भी कह रहे ने, कोई माड़ी गल ते नहीं कह रहे, पर उना दे राम कहण दा मतलब की है कि लोकां दा ध्यान साडे वल आवे ते सानू चार पैसे मिलन, ये भेद है। कबीर राम कहन में भेद है, ता मैं एक विचार, सोई राम सबे कहें, सोई कौतकहार। कबीर राम में राम कहो, कैबे माहे बबेक, एक अनेक मिल गया, एक समाना एक। तो गल की गुरु पातशाह कहने, हित कर नाम दृढ़ दयाला, जिहड़ा प्रेम दे नाल उस दया दे घर परमात्मा दे नाम नूं दृढ़ कर दे। अपने अपने अंदर असी चात मार के देखी, असी कई बारी फॉर्मेलिटी तौर ते बाणी पढ़ते हाँ, नितनेम करते, मैं किसी की गल नहीं करता, मैं तो अपनी बात करता, कि कई बारी असी बद्धे रुद्धे काम करते, ते बाणी गुरु जी कहिंदे, बद्धा झट्टी जो भरे, ना गुण ना उपकार, सेती खुशी सवारी है, नानक कारज सार। बस प्रेम नाल जपना ते बद्धे रुद्धे जपण दा फर्क देख लो। हित कर नाम दृढ़ दयाला, संतां संग होत कृपाला। संतां संग इनू भी आम प्रेमी संतै संग बोलते, ये संतै संग नहीं है, क्योंकि तता हाहा दोवें मुक्ते हैं, इनू संतै किवें बनावांगे। ये तो संत का बहुवचन है, संतां संग होत कृपाला। संतां दे संग विच परमात्मा का नाम जपण करके, भाव गुरमुखां की संगत करन करके, वो वाहिगुरु कृपा का कार कृपाल हो जाता, तो उनू समझ आ जाती, और कछु न किन्हूं किया। परमात्मा तो बिना होर कोई करन वाला नहीं है, नानक सब कछ प्रभ ते हुआ। नानक जी फरमाते ने, उन्हों प्रत्यक्ष हो जाता, सब कछ जो कुछ भी हो रहा प्रभ ते हुआ, ये सब उहदे हुक्म ने। इसे लिए मेरे पातशाह कहिंदे ने, हुक्म है अंदर सब को, बाहर हुक्म न कोए,
ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨ ਕੋਇ। ਬਸ ਉਸ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਚਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਪ੍ਰਭ ਏਕ ਹੈ, ਦੂਸਰ ਨਾਹੀ ਕੋਇ। ਨਾਨਕ ਤਿਸ ਬਲਿਹਾਰਨ ਹੈ ਜਲ ਥਲ ਮਈਅਲ ਸੋਏ। ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ, ਆਖਿਆ ਬਈ ਆਰੰਭ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਹੋਵੇਗਾ, ਹਰ ਹਰ ਮੁਖ ਤੇ ਬੋਲਣਾ, ਮਨ ਬੂਠੇ ਸੁੱਖ ਹੋਏ। ਇੱਥੇ ਮਨ ਦੇ ਨੰਨੇ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰ ਸੱਚਾ ਸੁੱਖ ਮਿਲੇਗਾ। ਤਾਂ ਨਾਨਕ ਸਭ ਮੈਂ ਰਵ ਰਿਹਾ ਥਾਨ ਤਨ ਤਰਸੋਏ, ਫਿਰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਭ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ ਹੈ, ਹਰ ਥਾਨ ਅਤੇ ਥਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਵਿਆਪਕ ਦੇਖਣ ਲੱਗ ਪਏਗਾ ਉਹਦੀ ਹਉਮੈ ਮੁੱਕ ਜਾਏਗੀ, ਉਹਨੂੰ ਦ੍ਰਿੜ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਔਰੈ ਕਛੂ ਨ ਕਿਨੂੰ ਕੀਆ, ਨਾਨਕ ਸਭ ਕਛ ਪ੍ਰਭ ਤੇ ਹੋਊਗਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।